अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल। क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको पजल्स गेम के थ्रू एनिमल्स के नेम सिखाऊंगी। ओके, फार्म एनिमल्स। अभी हमने फार्म एनिमल्स की ये सारी एक्टिविटी की। अब हम पज़ल के ज़रिए हम और ज़्यादा आइडेंटिफिकेशन करेंगे फार्म एनिमल्स की। ओके, कौन कौन से फार्म एनिमल्स हैं और किसके जैसा कौन सा फार्म एनिमल है। ओके, सबसे पहले हमने ढूंढना है शीप कहाँ है। वेरी गुड, दिस इज़ शीप। एंड वेयर इज़ कैट। ओह वाओ, कैट तो अपनी कैट के पास चली गई है। ये कौन है? कैट। ओके, अब कौन से एनिमल को हम ढूंढेंगे? यस, वेरी गुड। हॉर्स कौन सा है? यस, अब हम हॉर्स को लेके जाएंगे उसके पास, घर के पास। ओके, हम इस एक्टिविटी में हम अपनी मिडल फिंगर, इंडेक्स फिंगर और थंब को यूज़ कर रहे हैं। एक तो ये हमारी फाइन मोटर स्किल डेवलप हो रही हैं और दूसरा हमें फार्म एनिमल्स के नेम का भी पता चल रहा है। शीप कहाँ लेके जा रहे हैं हम? जी, वेरी गुड, शीप के पास चली गई है। ओके, कैट, हॉर्स और नाउ अब हमने किसको ढूंढना है? काऊ को। वेरी गुड, वेयर इज काऊ? टेल मी, काऊ कहाँ है? इसके जैसी काऊ। यस, पिक द काऊ एंड मूव इट हेयर। उसको हमने ड्रैग किया है इस काऊ के पास। ओके, और ये पिक कहाँ जाएगा? पिग्स के पास। ओके, नाउ अब हमने देखना है डॉग कहाँ रहता है। कहाँ है डॉग? इनमें से कौन सा डॉग है? ये, वेरी गुड, दिस इज डॉग। वी विल मूव इट एंड ड्रैग इट फ्रॉम हेयर। ओके, यस, ये अपने डन के पास चला गया है। ओके, वेयर इज, यस, यहाँ तो रैबिट्स हैं। रैबिट कहाँ जाएगा? रैबिट्स के पास। ओके, ये कौन से एनिमल्स हैं? फार्म एनिमल्स। और डक कहाँ चलेगी? पॉन्ड में। ओके, पॉन्ड के अलावा ये अपने घर में भी जा सकती है। ओके स्टूडेंट्स, अब आपने लर्न कर लिए हैं फार्म एनिमल्स नेम। कौन कौन से एनिमल्स हैं? बिल्ली, घोड़ा, गाय, बत्तख और कुत्ता, खरगोश। ओके तुलबा, नए सबक के साथ फिर मिलेंगे।